So good morning students, today we will start the revision of first chapter of our syllabus, that is number system. So in number system, first of all I will just give you brief. Again we will discuss what it is there in this chapter. After that I will discuss with you multiple choice questions, MCQs. ठीक है? So बेटा, in number system it is all about first of all the rational and irrational number. All the numbers which are represented in the form of p over q are rational numbers, where the denominator should not be equal to zero. ठीक है? Is zero a rational number? Yes. Why? What is the form? Zero over one. ठीक है? P and Q are integers and Q is not denominator is not equal to zero. So therefore zero is also a rational number, right? All right. So now, बेटा parents will pick and parents will drop. ठीक है? Real numbers होते हैं बेटा, उनमें हमारी categories होती है rational number and irrational number. Rational number कैसे होते हैं? The numbers which are terminating means वो number जिनको divide करके कुछ नहीं लिखना, science से सुनना है. ठीक है, नंबर्स जिनको डिवाइड करके रिमाइंडर जीरो आ जाए वो कैसे होते हैं? रैशनल. या फिर अगर हम किसी दो नंबर्स को डिवाइड कर रहे हैं और हमारे पास क्वेश्चन आता है, जनरल नंबर कोई भी ले लो, 7.463 फिर 463 463, ऐसे क्वेश्चन रिपीट हो जाए, देन इट इज नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग. Non-terminating repeating, that is also a rational number. But if on dividing means अगर आपके पास ऐसे लिखा हो 7.4639 so on, so this is what, so on मतलब irrational. This is non-terminating, non-repeating. अगर repeat, अगर ऐसे लिखा हो 7.463 only, it means it is yes. It is terminating, whereby it is rational. ठीक है? और बेटा अगर बार लगा हो, चाहे एक पे, चाहे दो पे, चाहे तीन पे, then it means it is non-terminating, repeating and also rational. समझ आ गई? फिर देखो एक्सरसाइज 1.1 में जो आपके पास फोर्थ क्वेश्चन है, every natural number is a whole number. These type of questions can come in the form of MCQ. Is every natural number a whole number? Raise your hands. Don't give me collective answer. Natural number is a whole number? Divyanshi, yes or no? Why? Yes. So natural number 1 से शुरू होते हैं, whole number 0 से शुरू होते हैं. So all natural numbers are whole number. Are all whole numbers natural numbers? No. क्योंकि whole number में zero आता है, but natural number में zero नहीं आता. ठीक है? Every integer is a whole number? No. Whole number नहीं होते. Point वाले numbers को whole number नहीं बोलते.
Integers can be negative also, but whole numbers are always positive and zero. So every integer is not a whole number. Every rational number is a whole number? No, of course not. 1 by 2 is rational, but clearly it is not a whole number. The decimal numbers are never the whole numbers. Okay? After that, I discussed with you yesterday the number which were in the bar and you have to represent in the form of P over Q. So solve karna padega. Okay? So now, beta, I will show you some MCQs. Let's discuss that. One minute. It will be shown in your on your screen. Please see. First question. I will be writing. हाँ जी बेटा आप अपनी स्क्रीन पे देखिए ऑनलाइन स्टूडेंट बाकी बेटा बोर्ड पे क्लास वाले बच्चे. These are four pairs of numbers, four options. You have to tell which are co-prime. हाँ जी इनमें से co-prime कौन से हैं? हाँ दिव्या 2, right? It is very easy. Then 15/17, 25/27, 10/14, 10/27. Out of these rational numbers, which is equal to 5/7? Yes, Sahil. 10/2, 5s are 10. 2, 7s are 14. I hope everyone online, beta, you are understanding. Any doubt, you can raise your hand. क्या हो गया दिव्यांशी? नहीं बुक में नहीं है बेटा ये तो मैंने बुक आपकी तरफ से लिए नेट से लिए ठीक है बुक्स में भी होते हैं देयर आर डिफरेंट बुक्स इन विच देयर डिफरेंट एमसीक्यू हां बहुत है हर बुक में होते हैं ठीक है सो यू कैन प्रैक्टिस आई हैव जस्ट टेकन सो दैट आई कैन शेयर द स्क्रीन विद द ऑनलाइन स्टूडेंट्स फाइन नाउ थर्ड क्वेश्चन इज बच्चे An example of a whole number is whole number इन्होंने negative दिया हुआ है negative नहीं हो सकता तो बचा क्या 0 and 11/5 yes 11/5 को जब आप divide करोगे it will be 2.2 decimal में आ जाएगा so that is also not a whole number Okay, there is a number, a rational number -5/9. This rational number can also be known as number one, natural number, whole number, fraction, or real number. Yes. 1 minute. हाँ जी बेटे किसी ने कुछ पूछना है? Online students, so -5/9, it is not a natural number. Obviously, not no be nahi hai. Fraction bhi nahi hai because fraction can never be in negative. So it is a real number. It is a real number. Okay. So again, I am going to share the screen, students. If any doubt, you can raise your hand that I can see. ठीक है अगर कोई doubt होगा तो आप hand raise करना. फिर मैं screen stop करके I'll ask your doubt. See, again the question came 0.3 bar can be represented in the form of P by Q as dash
क्या होगा? व्हाट इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ 0.3 बार? करो सॉल्व. ऐसे नहीं ऑप्शन 3/10, नहीं. यू हैव टू सॉल्व इट. हरी अप एवरीवन, सॉल्व इट. यस, क्या किया दिखाओ. यस, द आंसर इज 1/3. एवरीवन लुक ऑन द बोर्ड. इसको देखकर सीधा नहीं लिख देना 3/10. एक्स इज 0.333. एक पे बाहर है तो 10x इज 3.3. माइनस करेंगे 9x इज इक्वल टू 3. एक्स इज 3/9. फटाफट से करना है शॉर्ट में ये. तो हमारे पास आंसर आ गया 1/3. ठीक है, ऐसे ही आपके पास कोई भी बार वाला नंबर आ सकता है कि इसका आंसर क्या है. उसको ऑप्शन दिया होगा, वो आपको टिक करना है. वो आप तभी टिक कर सकते हो बेटा जब आपको सॉल्व करना आता है. ठीक है, नेक्स्ट. सुनो, इफ द डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ नंबर इज नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिपीटिंग, देन द नंबर इज irrational, right? So there are number written 7. अब ऑनलाइन वाले बताएंगे 7, 1.96, 0.04. आपने नहीं बोलना, ठीक है? Just raise your hand. Out of these four, the square root of which number is rational? स्क्वायर रूट, इनमें से किसका स्क्वायर रूट जो है वो होगा रैशनल? वन मिनट अपरन. ओके, यस अपरन. मैम 0.04. और कोई ऑप्शन अपरन? रूट 7 नहीं हो सकता. 1.96 को लिख सकते हैं. और इसका स्क्वायर रूट क्या आएगा बेटा? 14/10, दैट इज 1.4. इसमें दो है बाय चांस. 0.04 4/100, तो इसका स्क्वायर रूट क्या आएगा? तो इसमें ये दोनों ऑप्शन है, क्योंकि बेटा 7 का स्क्वायर रूट रैशनल नंबर मींस कीप परफेक्ट स्क्वायर हो. 7 का जब आप स्क्वायर रूट करते हो, क्या कोई एक सिंगल ऐसे आता है डेसिमल में? पॉइंट्स में आता है ना. 2 का स्क्वायर 4, 4 इज अ परफेक्ट स्क्वायर. 3 का स्क्वायर 9, 9. तो बेटा टर्मिनेटिंग है ना, खत्म हो गया. सो ऑन तो नहीं है. आप देखो 7 का लॉन्ग डिवीजन याद है? 3 3s are 9, सॉरी 2 2s are 4, 3 0 0, यहाँ डेसिमल लगेगा. 2 का डबल 4. अब किस पे जाएगा ये? 5 पे करके देखिए, 4 पे. 4 4s are 16, 4 5s are 176. 6 पे देखो, 276. फिर आएगा आपके पास 420. ये खत्म ही नहीं होगा. स्क्वायर रूट ऑफ 7, आप जितने मर्जी पेयर ऑफ जीरोस लेते जाओ उतने डेसिमल्स आते जाएंगे. नॉन रिपीटिंग. सो स्क्वायर रूट ऑफ 7 इज ऑब्वियसली इरेशनल, क्योंकि बेटा वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है. परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है? परफेक्ट स्क्वायर होता है जो नंबर किसी का स्क्वायर हो. जैसे 4, 4 इज द स्क्वायर ऑफ 2, 9, 9 इज द स्क्वायर ऑफ 3,
25 is the square of 10. So all those number, those who are square of any number, they are the perfect square. तो रैशनली लिखोगे क्यों? क्योंकि मान लो आपके पास आ जाए, इज इट दिव्यांशी, यू टेल मी, इज इट रैशनल और इरैशनल? व्हाई? यस, बिकॉज दिस इज द स्क्वायर रूट ऑफ 12. ठीक है, इसी तरह से अगर आ जाए 1.44, इज इट रैशनल और इरैशनल? रैशनल, क्योंकि डिनोमिनेटर में 100 आएगा, 100 किसका स्क्वायर रूट है? 10 का. तो 10 बाहर आ जाएगा आपके पास, मतलब सॉल्व करके अगर आपके पास डेसिमल में नंबर आता है तो ये रैशनल टर्मिनेटिंग है. समझ आ गई बात? नॉन, जिसके ऊपर सो ऑन आगे चलता जाए वो इरैशनल है. हाँ, धीरेन ने कुछ पूछना है. हाँ जी धीरेन बोलो. मैम, जो पाई की 3.14 वैल्यू होती है वो भी इरैशनल है? नहीं, वो इरैशनल है. वो इरैशनल है क्योंकि पाई की जो वैल्यू है उसको हम अपनी कैलकुलेशन की कन्वीनियंस के लिए लेते हैं 22/7. पढ़ते आ रहे हो ना सिक्स्थ क्लास से, पाई आर स्क्वायर, 2πr, उसमें हम पाई की वैल्यू क्या लेते हैं? 22/7. ओनली 4 आर कन्वीनियंस टू मेक आर कैलकुलेशन इजियर. अदरवाइज पाई की जो, इसको डिवाइड करते जाओ करते जाओ करते जाओ, मतलब पाई इरैशनल ही है. फॉर आर कन्वीनियंस वी हैव टेकन इट्स वैल्यू एज 22/7 विच इज 3.14 समथिंग. ओके धीरेन? ओके मैम. अदरवाइज अगर पूछे इज पाई रैशनल और इरैशनल, इट इज इरैशनल ओनली. फिर कोई कहे कि फिर उसको 20, इट इज रिप्रेजेंटेड इन द फॉर्म ऑफ पी बाय क्यू, हाउ? सो इट इज फॉर यू टू अंडरस्टैंड दैट दिस वी हैव टेकन ओनली फॉर कन्वीनियंस, फॉर आर कन्वीनियंस टू मेक आर कैलकुलेशन इजियर. अप्रोक्सीमेट वैल्यू हमने ले ली, बट एक्चुअल में पाई इरैशनल ही है. ठीक है बच्चों? हाँ जी, होती चलती जाती है, चलती जाती है, एग्जैक्ट तो होती नहीं. 3.14 जो भी चलते जाएगा. हाँ, तो उससे हमें क्या करना? तू बना, तू सर्च करना जरूर. ठीक है, अच्छी बात है. ओके नेक्स्ट. पांच, इतना कोई लंबा क्वेश्चन नहीं आता होता बेटे, थोड़ा 7-8 टाइम्स तो करो डिवाइड अप टू 7-8 डेसिमल प्लेसेस. ठीक है, उससे आइडिया लग जाता है. जब रिमाइंडर जो आपका इधर है डिवाइजर डिविडेंड, वो जब रिपीट हो जाए वहीं पे खत्म है ना, तो कम से कम 7-8 टाइम्स आप ट्राई कर सकते हैं. हाँ, और बोल. अच्छा आगे देखो. ओके, अ रैशनल नंबर बिटवीन 1/7 एंड, एक मिनट बेटा, सी बेटा ऑन योर स्क्रीन, अ रैशनल नंबर बिटवीन 1/7 एंड 2/7 इज 1/14, 2/21, 5/14 एंड 5/21. बताओ आंसर. कैसे नहीं, कैसे सॉल्व करो. इन दोनों के बीच में से, इनमें से कौन सा रैशनल नंबर है? हाँ जी धीरेन. हाँ, और एनीवन एल्स? 5/, लेट्स सी. हाँ जी एनीवन, कोई बता सकता है? हाँ जी धीरेन. 5/14.
Let's see. Now here we are having in two options 14. हम denominator 14 बनाएं. इसको denominator 14 बनाने के लिए बेटा 2 से multiply करना पड़ेगा, तो ऊपर भी 2 से. It will be 2 by 14 and 4 by 14. Yes or no? है ना? दोनों को 14 बनाया है, इसको भी 2 से, इसको भी 2 से, ऊपर नीचे 2. अगर 14 डिनोमिनेटर है तो 2 और 14 और 4 और 14 के बीच में ये नहीं आता, ये भी नहीं आता. देन वी हैव द ऑप्शन 21 बनाने के लिए 3 से, इसको भी 3 से. सो 3 बाय 21 एंड 6 बाय 21. So the option is, correct option is 5 by 21. So you need to solve, or इसको तो हम अपने mind में भी कर ले सकते हैं. अब ये मुश्किल तो नहीं था, ठीक है? MCQ एक बार क्या होता है, जो हमारे simple वाले questions होते हैं ना, कैसे theoretical, उसमें score करना ज़्यादा आसान रहता है, क्योंकि उसमें हम step wise questions लिखते हैं, हमें कुछ marks तो मिलते हैं. MCQ में तो ये है कि इतना सॉल्व करके आंसर गलत तो सही, गलत तो गलत, वो भी गलत. और अगर तुक्का लगाओगे सही हो गया वो लक है, लेकिन आपको ये बता दूं लक ऐसे नहीं कम ही चलता है कि चलो नहीं आता कहीं लगा दो. ऐसे तो फिर इतने कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, वो जो तुक्के लगते हैं ना वो कभी पास नहीं होते. नहीं, नेगेटिव ना भी हो बेटे तब भी बड़े तुक्के लगाकर नहीं होता है. अगर हमें आता है तभी हम अच्छे से कोई एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं. अगर हम सोचे कि ऑब्जेक्टिव ही है, चलो कोई बात नहीं देखी जाएगी, तो ऐसी कर देंगे, वी हैव सीन, कभी नहीं होते. नहीं, गलत नेगेटिव ना भी हो तो वो बच्चे पास नहीं होते. क्या कहना, कोई किसी की किस्मत ऐसी गलती से चल जाए तो, अदरवाइज 99% वो नहीं हो पाता, इसलिए तुक्के नहीं चलते हैं, ठीक है. नेक्स्ट सी द क्वेश्चन बेटा ऑन योर स्क्रीन. ओके, सी द नंबर 1.101001, सुन लो, 0001 0001 सो ऑन इज, क्योंकि पर्टिकुलर ऑर्डर में, पर्टिकुलर पैटर्न में कोई नंबर रिपीट नहीं हो रहा आफ्टर द डेसिमल. ये बुक का ही क्वेश्चन है आपकी. देन यू आर हैविंग द क्वेश्चन ऑफ जो एडिशन सब्ट्रैक्शन रूट्स वाले, लास्ट एक्सरसाइज, सेकंड लास्ट एक्सरसाइज है ना, वो करेंगे बेटा. देखिए everyone online also beta, raise your hand on adding 2 root 3 plus 3 root 2, we get 3 root 9, 6, 9, raise your hand, raise your hand bola. Haan ji, online wale bachcho, ek minute. हाँ जी लक्ष्य. मैम सी ऑप्शन 2√3 प्लस 3√2. इसका आंसर पूछा मैंने, इनमें से कौन सा है? मैम सी ऑप्शन 9. मैम 10th. ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, अब बताओ. मैम 10th और 11th बेटा. टेंथ नहीं, एक मिनट रुको, मैंने ऑप्शन गलत लिख दिए बेटा, रुको रुको, सॉरी. ऑल राइट लक, वन मिनट बेटे, यू आर राइट, जस्ट वन मिनट. मैंने ऑप्शन 11 के लिख दिए. 5√5 √3 + √2 कौन है ये 5√5? Yes, Lux, you are right. C option. C, beta. Manishika ji. Zyada hai, to zyada hi hai. 2√3. 3√2. Root mein dono numbers, root 3 plus root 2. We cannot add. So, this can be, it will be written like this only.
So let me explain this thing again, then we will do the questions related to this. इसमें बेटा जो roots वाले question होते हैं, suppose आपके पास आता है root 7 addition में करेंगे. Root 7 plus root 4, we have done already in detail earlier. ठीक है? अगर दो irrational number means root वाले number add हो रहे हैं different, तो हम इसका कुछ नहीं कर सकते. It will be written like this only. If you have root 7 plus root 7. Yes, it will be 2 root 7. आगे वाला देखना number. 1 apple plus 1 apple or 2 apples. 3 root 6 plus 4 root 6. 7 root 6. ठीक है? इसी तरह से minus क्या है? 9 root 6 minus 4 root 7. इसका कुछ नहीं हो सकता because they are not like. अगर यहाँ पर 6 होता, ये समझ आ गई बच्चा? हाँ ठीक है. तो like terms, like वाले roots को आप combine कर सकते हो, unlike को नहीं. ठीक है. अब हम discuss करेंगे about the multiplication and division. Root 7 into root 4. 28. Yes. मल्टीप्लाई हो तो रूट वाले नंबर आपस में क्या हो जाते हैं? मल्टीप्लाई. इट विल बी रूट 28. ठीक है. फोर रूट सिक्स इंटू नाइन रूट सेवन. यस. इसमें क्या करते हैं मल्टीप्लाई में? जो बिना रूट वाले नंबर है वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं और रूट वाले नंबर अंदर अंदर आपस में और रूट में ही रहते हैं. नाइन. बेटा यू आर शेयरिंग द बॉटल. ये किसकी बॉटल है? नहीं लगाने बेटा, आपके पास बॉटल नहीं है? क्यों घर पे रह नहीं गई बेटा? यू आर नॉट सपोज टू शेयर द बॉटल. गिव इट बैक. We don't have any problem, but you know the circumstances, na? अब आप अगर चोरी चोरी कर लोगे, मैम नहीं है, फिर that is also wrong. भगवान ना करे कि किसी भी बच्चे को कोई भी थोड़ी से भी कोई बीमार हो. हम थोड़ी ये चाहते हैं ना, but we have to take precautions. जो इतने केसेस हमारे आ रहे हैं है ना वर्ल्ड में, वो कोई चाहता है हम बीमार हो? बेटा अभी तो कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है ना. हो गए ना बेटा, क्योंकि वहां केसेस आए, वहां के बच्चे जो बीमार हुए हैं वो क्या चाहते थे हम बीमार हो जाएं? इट इज ऑल ऑन द सिचुएशन, सो यू हैव टू टेक द प्रिकॉशंस. एक छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है, तभी आप सेफ हो, है ना? होने को तो कुछ नहीं होता. हम देखते ही हैं मार्केट खुली है, जाते हैं फ्रेंड्स भी बाहर घूमते हैं, इकट्ठा खाते हैं, बट नो, नॉट इन द स्कूल. एज दीज आर द प्रोटोकॉल्स ऑफ द स्कूल. ठीक है, बॉटल लेकर आओ आपकी. बट आपको चांस मिल रहा, आप स्कूल में पढ़ रहे हो सही तरीके से, आपको ऑनलाइन में नहीं है सही आता समझ. ठीक है, बॉटल्स वगैरह शेयर नहीं करनी, टिफिन शेयर नहीं करना प्लीज. ठीक है, तो हम क्या डिस्कस कर रहे थे? 9 4 36 एंड रूट नंबर विल गेट मल्टीप्लाई इन साइड द रूट. इट विल बी रूट 36 रूट 40. हाँ वो बात की है, तो मैंने जनरल एग्जांपल ली ना, करने की जरूरत नहीं है. 42 को कर, 2 × 21 आएगा, इसके नंबर ही वो आएंगे प्राइम नंबर्स. 2 × 3 × 7, तो कुछ भी बाहर नहीं निकलेगा, तो 42 ही रहेगा. ठीक है, रूट 3 × √3 इट इज व्हाट? रूट नाइन अल्टीमेटली क्या बनता है? अगर हम इसको रूट नाइन लिखें तो रूट नाइन अल्टीमेटली क्या होता है? 3 × 3. रूट में अगर दो नंबर है तो बाहर आता है एक. तो अगर दो नंबर सेम रूट वाले मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो उसको सिंपल रूट हटा के वही नंबर. √3 × √3 इज 3 ओनली. इसी तरह से डिवाइड 16 √4 डिवाइड 8 by √2. हु विल टेल मी द आंसर? टू रूट टू
हाँ एक मिनट, वंशिका बताएगी, एनीवन, लक्ष बताएगा, हाँ जी लक्ष, मैम टू रूट टू, ये धीरेन बताएगा, धीरेन, लेट अस सी मैंने कौन सा सॉल्व किया है, 8 2 16 रूट फोर क्या होता है, ओवर रूट टू, मैम फोर डिवाइड फोर बाय रूट टू। जैसे हमने आपको रैशनलाइजेशन दिया इस चैप्टर में कि अगर डिनोमिनेटर में रूट होता है देन ऑलवेज वी हैव टू रैशनलाइज और डिनोमिनेटर का रूट हटाना होता है। So the answer is 2√2 क्योंकि बेटा अगर ऑप्शन में ये दोनों नहीं होंगे कर लो सीधा काट लो, कोई बात नहीं, वो भी ठीक है बेटा, ये तो बाय चांस जैसे माइंड में क्लिक कर जाए वो भी ठीक है। अल्टीमेटली हमारा जो आंसर है वो कैसे नहीं होना चाहिए, डिनोमिनेटर में अगर रूट है वो आंसर नहीं है, अगर ऑप्शन में ये है ये नहीं है फिर इसको ही आप करोगे ठीक है, फिर नन नहीं लिखोगे, दोनों हो तो ये, वैसे दोनों होंगे नहीं, वैसे दोनों होंगे नहीं, हाँ जो नीचे होता है, जो नीचे रूट में होता है उसी से मल्टीप्लाई उसी से डिवाइड, ये सिंपल है, अभी बड़े वाले समझे, ऊपर वाले का कोई लेना देना नहीं, नीचे वाले नंबर को देखना है, फिर इसमें प्लस माइनस वाले भी हैं वो कल करेंगे ठीक है बेटे। आई होप इट इज क्लियर, रिवाइज दी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस फ्रॉम वेरियस बुक्स फ्रॉम द इंटरनेट आल्सो यू कैन सर्च राइट, फिर आपको पता चलेगा कि आपको बुक वाले क्वेश्चंस आएंगे तभी आप एमसीक्यू अटेम्प्ट कर पाओगे ठीक है। ऑलराइट बेटा, सो टेक केयर, See you tomorrow.